नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक फरमान आपके सामने रखने लगा हूँ। इस फरमान के अंदर से जो रूहानी चश्मे फूटते हैं जरा उनका जायका लेना है। हुजूर फरमाने लगे, ए आयशा, अगर मैं चाहूं तो सोने के पहाड़ मेरे साथ चला करें, मैं जिधर जिधर जाऊं पहाड़ सोने के मेरे साथ साथ चले, लेकिन मैंने अपने रब की बारगाह में दुआ की है कि मालिक मुझे एक दिन रोटी देना, एक दिन का फाका देना। ऐ अल्लाह, मैं चाहता हूँ जिस दिन तू मुझे सैर होके खाना दे उस दिन मैं तेरा शुक्र अदा करूं, और जिस दिन मुझे फाका हो उस दिन मैं हाथ उठा के रब की बारगाह में दुआ करूं। जब सोना चांदी, आना जाना, प्रोटोकॉल, लंबे चौड़े मामलात हमारे महबूब ने पसंद नहीं किए, तो फिर रंगे चमन पसंद, ना फूलों की बू पसंद, हमको है वो पसंद जिसे आए तू पसंद।